नमस्कार, क्विक इंडिया चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप अपने मोबाइल से किसी को भी कॉल लगाते हैं, बात करते हैं, तो आपका जो आवाज़ है वह अगले आदमी के पास नहीं जा रहा है, नहीं पहुंच पा रहा है और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करना चाहते हैं तो आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं और यहाँ पर हम आपको सभी प्रॉब्लम को स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि यह प्रॉब्लम क्यों आता है और इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में आपको सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पे जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आप जिस सिम कार्ड से कॉल कर रहे हैं आपको उस सिम कार्ड को सिलेक्ट करना है, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे में आपको एक ऑपरेटर का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पर जो ऑटो सिलेक्ट का ऑप्शन है आपको इसको यहाँ से एक बार बंद करना है, फिर से आपको ऑफ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से कुछ देर सर्चिंग लेगा, तो आपको वेट कर लेना है। अब आपको क्या करना है कि इसको फिर से यहाँ पर जो ऑटो सिलेक्ट का ऑप्शन है इसको यहाँ से ऑन कर देना है और यहाँ पर जो भी आपका नेटवर्क में खराबी के चलते जो आपका आवाज़ नहीं जा रहा था, नहीं पहुँच रहा था, अगर आपका नेटवर्क इशू होगा तो यहाँ से सही हो जाएगा। कभी कभी होता क्या है कि नेटवर्क सही नहीं रहने के कारण जो आपका आवाज़ है वो अगले आदमी के पास नहीं जाता है, तो आपको एक बार यह प्रोसेस को अपनाना है। उसके बाद यहाँ से आपको बैक करना है। बैक करने के बाद आपको सेटिंग्स में ही आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपके फ़ोन में एक ऐप्स या ऐप मैनेजमेंट या ऐप लिस्ट से आपको एक ऑप्शन दिखेगा, तो आपको उस पर क्लिक करना है। हमारे फ़ोन में ऐप्स दिया गया है, तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम ऐप मैनेजमेंट पे जाते हैं। जाने के बाद इसमें आपको फ़ोन ऐप को ढूंढ लेना है। ढूंढने के बाद अब आपको फ़ोन ऐप पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे में एक स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको क्लियर डाटा पे क्लिक करना है और यहाँ से इसको डिलीट कर देना है। इतना करने के बाद आपके फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा। अब आपको बैक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक परमिशंस का ऑप्शन मिलता है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल कर लेना है और इसमें आपको देख लेना है कि आपके फ़ोन में माइक्रोफोन का जो परमिशन है वह अलाउ है कि नहीं। तो चेक करने के लिए माइक्रोफोन का परमिशन अलाउ है कि नहीं, तो आपको माइक्रोफोन पे क्लिक करना है और यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ से अलाउ है। अगर यहाँ से आपका डू नॉट अलाउ सेलेक्ट होगा तो होगा क्या कि अगर आपके फ़ोन में जब माइक्रोफोन का परमिशन ही नहीं आप दिए हुए हैं, माइक्रोफोन का नहीं परमिशन देने के कारण जो आपका आवाज़ है उसके पास नहीं पहुँच रहा है, तो आपको माइक्रोफोन का परमिशन दे देना है। देने के बाद आपको बैक करना है। उसके बाद अगर इतना से भी आपका प्रॉब्लम सही नहीं होता है, तो अगर आप ईयरफोन से बात कर रहे हैं तो आपका हो सकता है कि आपका जो ईयरफोन है वह ख़राब हो गया होगा। अगर आप अपने मोबाइल से बात कर रहे हैं तब पर भी आपका आवाज़ नहीं जा रहा है, तो हो सकता है कि जो आपका फ़ोन का माइक है वह ख़राब हो गया होगा, जिसके कारण आपका जो आवाज़ है वह नहीं जा रहा है। तो आपको पता चल गया होगा कि अगर आपके फ़ोन से कॉल करने पर आवाज़ नहीं जा रहा था तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।